पाकिस्तान के बाजौर डिस्ट्रिक्ट में एक बड़ा ब्लास्ट हुआ है जो खैबर पख्तूनख्वा में आता है। इसमें 50 लोग मारे गए हैं। 400 मेंबर्स जो है इकट्ठा होकर मीटिंग कर रहे थे, जो कि JUIF पार्टी की मीटिंग में थे। और JUIF का मतलब होता है जमाते उलमा इस्लाम फजल, जो पाकिस्तान की काफ़ी पुरानी पार्टी है। और इस ब्लास्ट में बताया जा रहा है अभी तक 140 लोग घायल भी हो गए हैं। और ये पार्टी रेडिकल यानी कि कट्टरपंथ है और ये बहुत बार सरकार और आतंकियों के बीच मध्यस्थता का काम भी करती है।